आपने कभी ना कभी तो पक्षियों को आसमान में वी आकर की शेप बनाकर उड़ते हुए जरूर देखा होगा। सारे पक्षी ऐसा नहीं करते, सिर्फ कुछ माइग्रेटोरी बर्ड ऐसा करते हैं। मिग्रेटोरी बर्ड यानी घुमंतु पक्षी जो लंबी दूरी तय करते हैं। हालांकि ये ऐसा करती क्यों है, इसे हम इस प्रकार समझ सकते हैं। आपने पानी वाला जहाज देखा है, रील्स में तो देखा ही होगा। जब जहाज आगे जाती है तो उसके जस्ट पीछे वाला पानी नीचे दब जाती है और साइड वाला पानी ऊपर की ओर उछलता है, जिससे लहर बन जाती है। लगभग ऐसा ही सीन तब होता है जब कोई पक्षी हवा में आगे जाती है। जैसे ही पक्षी आगे जाती है, उसके जस्ट पीछे की हवा नीचे को जाती है और उसकी साइड वाली हवा ऊपर को उठती है। ये साइड से उठती हवा किसी और पक्षी के लिए ईंधन का काम करती है और इसी ऊपर उठती हवा के लालच में पीछे वाला पक्षी साइड में उड़ता है और इसी प्रकार वी आकर बन जाता है।